बिलासपुर में झमाझम बारिश से शहर हुआ जलमग्न, कई इलाकों में जल भराव। बुधवार को हुई झमाझम बारिश ने शहर की जल निकासी व्यवस्था की पोल खोल दी। तेज बारिश के चलते पूरे बिलासपुर में पानी भर गया। शहर के कई इलाकों में सड़कों पर पानी भर गया, जिससे लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ा। खुदुदन से इंदिरा सेतु तक जाने वाले मार्ग पर इतना अधिक जल भराव हो गया कि सड़क ही नजर नहीं आ रही थी। वहां से गुजरने वाले वाहन चालकों और राहगीरों को काफी मशक्कत करनी पड़ी। स्थानीय लोगों का कहना है कि हर साल बारिश में यही हाल होता है, लेकिन नगर निगम द्वारा अब तक स्थायी समाधान नहीं किया गया। पानी भरने से न सिर्फ यातायात बाधित हुआ, बल्कि दुकानदारों और राहगीरों को भी नुकसान उठाना पड़ा। लोगों ने नगर निगम से अपील की है कि जल निकासी की समुचित व्यवस्था की जाए, ताकि हर बारिश में शहर पानी में न डूबे।